क्या आप भी मेरी तरह उन्हीं में से एक हैं जिसने अभी तक इस खूबसूरत नेचर ट्रेल पे आनंददायक सैर नहीं की? मलाबार हिल्स की ये नेचर ट्रेल, जिसे निसर्ग उन्नत मार्ग भी कहा जाता है, लोगों ने यहाँ पर भी प्लास्टिक बॉटल्स वगैरह डालकर गंदगी की शुरुआत कर दी। एनीवेज, दिस इज मुंबईज फर्स्ट एलिवेटेड फॉरेस्ट वॉकवे। दिस 485 मीटर लॉन्ग एंड 2.4 मीटर वाइड ट्रेल, जहाँ पर आप प्रकृति सौंदर्य शांति से भरपूर और भाग दौड़ से दूर एक हरा भरा अनुभव प्राप्त कर सकते हैं। द ट्रेल इज एनवेलप्ड बाय डाइवर्स फ्लोरा इंक्लूडिंग गुलमोहर, आमंड, जामुन एंड बनियान ट्रीज। ये स्थान पक्षी प्रेमियों के लिए स्वर्ग है। आप यहाँ बुलबुल, तोता, किंगफिशर और ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल जैसे पक्षियों को देख सकते हैं। फीचर्स लाइक द सी व्यूइंग डेक एंड अ ग्लास बॉटम प्लेटफॉर्म ऑफर ब्रीथ टेकिंग विस्टास ऑफ गिरगांव चौपाटी एंड द फॉरेस्ट कैनोपी बिलो। ये ट्रेल इको फ्रेंडली टेक्निक से बनाया गया है, बिना कंक्रीट के इस्तेमाल के, ताकि पेड़ों की जड़ें और वर्षा जल प्रवाह बाधित ना हो। इफ यू नो मोर अबाउट द नेचर ट्रेल, एंट्री फीस एंड एटसेट्रा, चेक कैप्शन। डू फॉलो for such more related content.